जो लड़की आपको सिर्फ यूज करेगी वो आपको इतनी आसानी से तो जाने नहीं देगी। वो आपको उतना ही भाव देगी जितने में आप उसके टाइम पास के लिए फिट रहो। जब भी आप उससे मिलने की कोशिश करोगे तो वो आपसे मिलने से मना कर देगी और सिर्फ बात करने के लिए हाँ कहेगी। वो तब तक ही आपसे बात करेगी जब तक उसका असली वाला ऑप्शन उससे नाराज है। जैसे ही वहाँ उसकी थोड़ी सी बात बिगड़ जाएगी तो वो आपकी तरफ क्लोज आएगी और जैसे ही आपकी उससे थोड़ी बहस हो जाएगी वो फिर उसके पास चली जाएगी। उसका काम बस इतना होगा कि वो आपको उतना ही अटेंशन देगी जितना कि आप उसके साथ बने रह सको। आप उसके लिए बैकअप ऑप्शन तब तक हो जब तक उसे कोई और अच्छा नहीं मिल जाता। ये बात हर लड़की के लिए नहीं है, लेकिन जो ऐसा करती हैं उनके लिए ये सच है। एंड मैंने लास्ट में ये सवाल पूछा है, इसका जवाब भी कमेंट में जरूर बताकर